मैं विजय राउत अग्नि एंड से। आज मैं आपको अपनी पीए पैनल दिखा रहा हूँ। ये हमारा पीए पैनल है, 10 जोन का पैनल है जिसके अंदर 60 वाट का एम्पलीफायर लगा है। आहूजा का एम्पलीफायर है, आहूजा का प्रॉपर एम्पलीफायर है। 10 जोन का पैनल है, 10 जोन के पैनल में 60 वाट का आहूजा का एम्पलीफायर है। हर पैनल के अंदर आहूजा का मेंटेन है, गारंटी कार्ड भी पैनल के अंदर ही है। ठीक है जी, पैनल 10 जोन का है। ये इसकी माइक है, इसमें आपको माइक मिलेगी, प्रॉपर माइक माउंट बॉक्स है, माइक यहाँ मिलेगी। ये सिलेक्टर स्विच है ना जी। तो ये 10 जोन का पीए पैनल अग्नि हंट का है, जो कि अभी डिस्पैच के लिए रेडी हो रहा है। आप सबको अगर पीए की रिक्वायरमेंट तो कृपा करके अग्नि हंट में कांटेक्ट करें। अग्नि हंट आपको अच्छी क्वालिटी और अच्छी सर्विस और अच्छे प्राइस पे देगी। हर वक्त अग्नि हंट आपके साथ। धन्यवाद।